हे गाइस, तो आज से क्या है, हमारा फर्स्ट नंबर आता है पहला दोस्त शुरू हो चुका है। और देखो, सबसे पहले सुबह सुबह उठ के मैंने पूजा भी कर दी। तो गाइस अभी कर रहे हैं हम ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट में कर रहे हैं वेजिटेबल सैंडविच है और बनाना शेक। और बाल देख रहे हो, मस्त हो रहे हैं। न्यू हेलो, गुड मॉर्निंग। क्या देख रहे हो? ये गाइस ये हैंड नहीं देखता है पूरे दिन बस। गाइस हम कर रहे हैं ब्रेकफास्ट में सैंडविच और बनाना शेक। बनाना शेक और ये आज 2 ग्लास में गाइस पता क्या है? डायनासोर। डायनासोर है ना? कब तक बड़े हो जाएंगे? 3 दिन बाद बहुत बड़ा हो। अरे बाबा। तो गाइस चलो, और लिटरली गाइस ऐसा मौसम हो रहा है जैसे सर्दियों का मौसम होता है ना, ठंडा ठंडा। गाड़ी देखो हमारी पूरी भीग चुकी है, वाटर प्रूफ कवर के साथ है ना, इसलिए। और देखो गाइस ऊपर का मौसम देखो। तो गाइस देख रहे हो, ये है सुधांशु का हेलमेट। सुधांशु की तरह क्यूट है, छोटा सा प्यारा सा। हम्म, जब वो स्कूल जाता है ना स्कूटी भी लगा के। तो गाइस ये दोनों वो टायर है जो सुधांशु की साइकिल में मुझे लगाने हैं, जिसकी वजह से सुधांशु बार बार गिर जाता ना। ये थोड़े देखो साइज में बड़े हैं, तो इससे क्या होगा ना, सुधांशु को सपोर्ट मिलेगी साइकिल में। 2 टायर है, ये 2 टायर में इंस्टॉल करने हैं और साइकिल हो जाएगी मस्त। तो गाइस जो भी कर रहे हैं इंस्टॉल सुधांशु की साइकिल में बड़े टायर। इतने बड़े टायर, इतना बड़ा टायर। सुधांशु की गिरने की प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म, बिल्कुल ख़त्म। बार बार गिर रहा था ना। तो गाइस इसमें एक डिफॉल्ट हो गया क्या, दो कलर के मेरे, सिम 2 कलर के। चलो इंस्टॉल करते हैं।
तो गाइस थैंक्स फॉर वॉचिंग माई ब्लॉग। आई होप आप सबको ब्लॉग बहुत पसंद आया होगा। छोटा ब्लॉग था, कमेंट करें और शेयर करें।